अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद जुल्फ़कार है। मैं दीरकोट आज़ाद कश्मीर बाल से आया हूँ। इस्लामाबाद हायरिंग सेंटर में मेरी एक पोती का मसला था, वो हल नहीं हो रहा था। किसी की मार्फत पता चला कि यहाँ कुछ बेहतर अंदाज से ट्रीटमेंट होते हैं, तो हम लोग यहाँ आए। बच्ची का टेस्टें हुई हैं, चेकअप हुआ है और उम्मीद है कि बेहतर हो जाएगी। आपको पैगाम देता हूँ कि अगर किसी का कोई ये मसला है, इस सेंटर के मुतल्लिक़ कोई इलाज है, तो वो सब तशरीफ़ लाएं इधर।